नवंबर 2023 के अंदर एक अच्छी ईंट की कीमत 16 रुपए, 40 ग्रेड का 1 किलो सरिया 225 रुपए, दरिया की 1 फुट रेत की कीमत 40 से 60 रुपए, 1 फुट बजरी की कीमत 90 से 140 रुपए, सीमेंट की एक बोरी की कीमत 1190 रुपए है। अगर आप पाकिस्तान, इंडिया या दुनिया में किसी भी जगह से अपने घर का नक्शा सिर्फ 10,000 पाकिस्तानी रुपीज में अनलिमिटेड चेंजेस के साथ पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड कंपनी से बनवाना चाहते हैं तो आप अल सैयद कंस्ट्रक्शन के CEO सैयद गुलाम अब्बास से इस नंबर पर राब्ता कर सकते हैं।